The teaching of Vedantu was amazing. One aspect where Vedantu teaching differed from a normal offline coaching was the attention teachers gave to our doubts. No matter how many times we asked a doubt, the teachers would patiently clear the doubt every single time. And they made learning a very fantastic experience for us. I'll be waiting. Hey guys! Woo! Hello! Hello everyone! Hi! Yes guys! Woo! Give me a woo! Yeah! Hello Swapnil! Hi Sneha! Hi Sanju! Hi Sujit! Hi Vinay! Hello! Yeah, Pugolu says woo! Right? Oh my god, great yaar, aap logo ki energy to bahut high ho gayi hai ekdam se. Very good, amazing guys. A very good afternoon to all of you. Okay. Amazing guys. See, Shomi also says woo. Right? Yeah, woo. Great. Guys, bahut hi jaldi se na ye chapter khatam karenge hum, theek hai? I guess aaj to nahi ho payega, but yeah, on coming two classes mein we will try to finish it. Hai na? Beta khush. Yes guys, very good. Good afternoon to all of you. Yes, very good. Achha, to guys, to hum log animal kingdom kar rahe hain chapter. Hai, yaad hai ki bhool gaye ho? I know hum log zyada smart hai, to hum ek baar revise kar lenge jaldi se. Theek hai? To hum logo ne kya kara tha guys? Isse pehle wali class mein hum logo ne Annelida kara tha, hai na? Uske baad kya aata hai? Yes guys, Annelida or Mollusca gara tha, right? Annelida kya hota hai? You know, like sabse largest kingdom hai, jisme you know, bahut sare insects bhare hue hai, hai na? Two-third of the named species, sari insects hai, unme jointed appendages hote hai, hai na? Body divided hai, head, thorax aur abdomen mein. ठीक है और क्या होता है guys उनका excretory organ कुछ होता है N से नाम होता है what's the excretory organ in Annelida guys हाँ जी Oh, sorry, not Arthropoda. Yaar. Arthros, I know, right? Main check kar raha tha, aap log dhyan de rahe ho ki nahi. Yes, guys. Arthropoda padha tha humne, exactly. Annelida to wo leech wala ho gaya, right? Yes, guys, exactly. To humne usse pehle, dekho. Yes. Exactly. Malpighian tubules hota hai hamara excretory organ in insects. Right और Annelida में excretory organ क्या होता है Yes guys exactly nephridia excretory organ होता है Annelida में और हमारा Malpighian tubules होता है किसमें guys Yes Malpighian tubules किसमें होता है हमारे Arthropoda में jointed appendages होते हैं head thorax और abdomen में होता है right guys और क्या पढ़ा था हमने और क्या पढ़ा था Arthropoda के बाद हमने पढ़ा था Mollusca. Mollusca is the second largest phylum. Second largest phylum में क्या होता है? Almost, you know, क्या होता है उनमें? Exactly, very good guys. और Mollusca में और क्या होता है? Yes guys. Okay, हमारे friend कह रहे हैं sir, Arthropoda में chitinous exoskeleton होता है. Exoskeleton which is made up of, yes guys, which is made up of chitin. और Mollusca में क्या होता है? Mollusca में हमारे फ्रेंड कह रहे हैं सर रेडुला नाम का रैस्पिंग ऑर्गन होता है रैस्पिंग मतलब जो ड्रिल की तरह चलता है और उसको फूड लेने में हेल्प करता है Mollusca को ठीक है और उसका एक्सोस्केलेटन किस चीज का होता है कैल्केरियस होता है कैल्सीरियस मतलब कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है ठीक है Mollusca का और उसमें क्या क्या होता है गाइस उसके थ्री पार्ट होते हैं यस गाइस Head, foot and viscera. उसके बाद हमने देखा था कि उसकी ये ना mantle cavity में feather like respiratory organ भी होता है, right? Anything else, guys? Triploblastic coelomates होते हैं और कुछ head, foot and visceral hump होता है हमारे friend कह रहे हैं. Anything else, guys? Mollusca का very good. Guys देखो जैसे मैंने आपको बताया ना, it is just about understanding कि किस तरह से वो मैं आपको बता रहा जो tabular column है सबसे पहला वाला अगर आपने पहला वाला tabular column थोड़ा सा ध्यान में रखा हुआ है तो सारी चीजें फटफट आपके ध्यान में आती जाएंगी
ठीक है, ऑब्वियसली कंफ्यूजिंग होता है. ठीक है, तो हमने क्या करा था सर, पी सी सी पी ट्रिपल ए एम ई एच सी. पी क्या था, पोरिफेरा, सी फॉर नाइडेरिया, सी फॉर टीनोफोरा, प्लैटीहेल्मिंथेस, एस्केल्मिंथेस, है ना. प्लैटीहेल्मिंथेस क्या है, एसीलोमेट, एस्केल्मिंथेस और निमेटोडा सूडोसीलोमेट. फिर यस गाइस, एनेलिडा से सीलोमेट स्टार्ट हो जाते हैं. एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, एकाइनोडर्मेटा कर चुके हैं हम, सॉरी आज करेंगे, है ना गाइस. सी सी आपको लग रहा होगा चाइनीज बोल रहे हैं सर, बट ऐसा नहीं है. आप पहले के गाइस, ये लेक्चर 5 है, ठीक है, ये लेक्चर 5 है. आप पहले के 4 लेक्चर्स देखो, ठीक है, आपकी अंडरस्टैंडिंग बहुत ही अच्छी होगी, ट्रस्ट मी गाइस. आप ये वाला चैप्टर हमारे साथ कर लो, है ना, आपको आपको क्लैरिटी आ जाएगी, आपके माइंड में ये बैठ जाएगा. आई फील कि ये बहुत ही ईजी चैप्टर है. लाइक जितनी बार आप, मैं ईजी बोलता हूं इतनी बार हूं कि वो आपको खुद से लगने लगता है कि यार ये तो ईजी है. राइट, यस गाइस, आर यू टू अंडरस्टैंड, है ना. तो यस गाइस, कूल कूल कूल. यस प्रशांत, आपको टी शर्ट मिल जाएगी, आई हैव फॉरवर्डेड योर डिटेल्स, सबको मिल जाती है, वेट फॉर इट. आज मैं दोबारा बैक लाइक देखता हूँ क्या हुआ है. कूल गाइस, यार स्ट्रेस लेने का नहीं, यू नो देने का होता है स्ट्रेस. ठीक है, तो स्ट्रेस स्ट्रेस नहीं लेंगे, स्ट्रेस स्ट्रेस को भगाएंगे और बढ़िया पढ़ाई करेंगे. इसको बहुत ही ईजी तरीके से हम खत्म करेंगे गाइस. ट्रस्ट मी, आप बस ये हमारे साथ कर लो. आपको दोबारा बस रिवाइज करना पड़ेगा, रिवाइज भी इसलिए क्योंकि मेरा तो ये होता है कि यू नो आई टीच यू इन अ सच अ वे कि यू डोंट हैव टू पुट इन एक्स्ट्रा एफर्ट आफ्टर द क्लास. ठीक है, और क्या करना है आपको, बट हाँ रिवाइज तो करना पड़ेगा क्योंकि ये यू नो तभी आपके दिमाग में बैठेगी अच्छे से बात, या फिर जस्ट डू क्वेश्चंस. ठीक है, तो इसके एज यू नो आज हम एकाइनोडर्मेटा, हेमिकोर्डेटा और कोर्डेटा करने की कोशिश करेंगे. ठीक है, तो लेट्स बिगिन द क्लास गाइस. बट उससे पहले जो हमारा सबसे फेवरेट चैनल है वेदांतु नीट मेड इजी को सब्सक्राइब करो गाइस. एवरीवन जो भी देख रहे हैं सब्सक्राइब द चैनल. हम देखते हैं आधे बच्चे देखते हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते. अपार्ट फ्रॉम दैट गाइस, हिट द लाइक बटन गाइस. इफ यू लाइक मी, इफ यू लाइक द चैनल, इफ यू लाइक वेदांतु, हिट द लाइक बटन. इफ यू डोंट लाइक ऑल्सो हिट द लाइक बटन. राइट, या फॉर गॉड हिट द लाइक बटन. लेट्स गाइस, लेट्स मूव फॉरवर्ड, स्टार्ट करते हैं. टेलीग्राम ग्रुप है गाइस, इसको ज्वाइन कर लो. ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप है, इसको ज्वाइन कर लो, जिसमें आप अपडेटेड रहो. ठीक है, कि क्या चल रहा है. तो गाइस पहले एक बार देख लेते हैं, ओवरव्यू देख लेते हैं. ओहो यस गाइस, ओवरव्यू देख लेते हैं. हमने देखा था सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बस पोरिफेरा में होता है. सीलेंटेरिया और नाइडेरिया में क्या हो जाता है गाइस, यहां पे टिश्यू लेवल होता है. टिश्यू लेवल क्यों, यहां पे रेडियल होते हैं और ये डिप्लोब्लास्टिक होते हैं. ठीक है, फिर बाइलेटरल, जहां से बाइलेटरल स्टार्ट हो जाता है. यस गाइस, जहां से बाइलेटरल स्टार्ट हो जाता है वहां पे क्या होता है गाइस, तब मतलब ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गए. जहां बाइलेटरल हो गए मतलब ये ट्रिप्लोब्लास्टिक. ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीन जर्मिनल लेयर आ गई. ठीक है, फिर एसीलोमेट आ गए हमारे. एसीलोमेट कौन है, प्लैटीहेल्मिंथेस गाइस. बहुत बस डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि विच ऑफ दीज इज एसीलोमेट, प्लैटीहेल्मिंथेस, डन. विच ऑफ देम हैज फॉल्स सीलोम, एस्केल्मिंथेस. राइट, फॉल्स सीलोम, एस्केल्मिंथेस और ऑल्सो नोन एज निमेटोडा. राइट गाइस, नेक्स्ट मूव फॉरवर्ड, ट्रू सीलोम. ट्रू सीलोम मतलब अब अच्छे से बॉडी कैविटी लाइंड बाय अ मेसोडर्मल सेल. हमने एनेलिडा देख लिया, आर्थ्रोपोडा देख लिया, मोलस्का देखा, अभी मैंने आपको एक्सप्लेन भी करा ये दोनों. अब नाउ वी आर गोना मूव विद द एकाइनोडर्मेटा. अब मुझे बताओ यार, ये एकाइनोडर्मेटा वाला कौन सा फाइलम होता है, इसमें कौन सी चीजें आती हैं. एकाइनोडर्मेटा में क्या होता है, यस बेटा, एकाइनोडर्मेटा में कौन होता है. हां जी यस, एकाइनोडर्मेटा में समझ आ गया, इसमें होते कौन से हैं, कॉमन टर्म्स में, लेमैन की लैंग्वेज में कौन होते हैं इसमें. नहीं बेटा, एग्जैक्टली स्टारफिश एंड ऑल आते हैं यहाँ पे. सर एकाइनोडर्मेटा में क्या होते हैं, स्टारफिश वगैरह आते हैं. इनका कोई आपको कैरेक्टरिस्टिक्स याद आ रहा है, स्टारफिश मूव कैसे करते हैं, आपने देखा ऐसे करके. स्टारफिश ऐसे चलते थोड़ी ना, स्टारफिश ऐसे चलते नहीं है. ये स्पॉन्जबॉब स्क्वायरपेंट वाला स्टारफिश नहीं है, ये असली वाला स्टारफिश है. ये कैसे चलता है, ये ऐसे जंप करता है. स्टारफिश अगर आपने कभी देखा होगा, ये ऐसे ऐसे जंप करता है. हमारे फ्रेंड हर्ष कह रहे हैं सर इनमें वाटर कैनाल सिस्टम होता है. एग्जैक्टली, इनमें ट्यूब फीट्स होती हैं जो पानी को पुश करती हैं और वाटर ऐसे उड़ती हैं. आपको समझ आ रही है, ये मान लो ये मेरा स्टारफिश है, ये पानी को पुश करता है और ये ऐसे जंप करके चलता है. कूल, वेरी गुड, लेट्स मूव फॉरवर्ड, देखते हैं थोड़ा इनके कैरेक्टर्स देखते हैं. अब मुझे यार इसी के बेसिस बता दो, इसी के बेसिस बता दो, हम एकाइनोडर्मेटा की बात कर रहे हैं तो उसमें कौन सा लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन रहेगा. ट्रू सीलोम आ गया है तो मैं क्या कह सकता हूं कि ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ जाएगा वहां पे. यस गाइस,
ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ गया. देन और क्या होगा गाइस, इसमें बाइलेटरल सिमेट्री होगी, ठीक है, सीलोमेट होगा, बाइलेटरल है तो ट्रिप्लोब्लास्टिक होगा, ठीक है. देन और क्या होगा गाइस, और कुछ राइट, इतनी चीजें तो हमें यहीं से समझ आ गई. कुल इतनी चीजें हमें यहां से यहीं से, वेरी इजी राइट, वेरी गुड. लेट्स मूव फॉरवर्ड. अब थोड़ा देखते हैं इसमें भी क्या, इस क्या होता है, इसमें भी क्या होता है, कैल्सिनस ऑसिकल्स होते हैं, मतलब ऑसिकल बोन टाइप, छोटे बोन्स को ऑसिकल्स कहते हैं, ठीक है. जैसे हमने देखा ना ईयर ऑसिकल्स होते हैं, लाइकवाइज यहां पे भी छोटे छोटे बोन्स होती हैं, ठीक है. यहां पे क्या होती है गाइस, ऑसिकल्स होती है जो एंडोस्केलेटन बनाती हैं, एंड दे आर ऑल मरीन, सारी की सारी मरीन होती है. मरीन मतलब गाइस क्या होता है, सॉल्ट वाटर. मरीन मतलब सॉल्ट वाटर, फ्रेश वाटर मतलब जो रिवर में होते हैं, जो पानी पी सकते हैं वो फ्रेश वाटर, बट आजकल तो हम फ्रेश वाटर भी नहीं पी सकते, रिवर का वाटर, ठीक है. गंगा इज वेरी पोल्यूटेड, है ना गाइस. तो या तो ऑर्गन सिस्टम लेवल हमें पता चल गया था क्योंकि हमने वो टेबल पे देख लिया था, राइट, है ना. देन और क्या था गाइस, अडल्ट रेडियल सिमेट्री. गाइस इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, देखो अडल्ट में रेडियल सिमेट्री हो जाती है इसमें, बट लार्वा इज अ बाइलेटरल सिमेट्री, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है. अगर आपने ऊपर वाले देखा होगा उसमें स्टार करके भी लिखा हुआ है, ठीक है. इसमें अडल्ट रेडियल सिमेट्री है, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक अडल्ट ऐसा है जिसमें रेडियल सिमेट्री है, एक्सेप्शन है, तो इंपॉर्टेंट हो गया, हमें ये याद करना पड़ेगा, जरूर याद करना पड़ेगा. आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस, हाँ जी समझ आ रही है, अमेजिंग सर, वेरी गुड. देन हमने देख लिया था ट्रिप्लोब्लास्टिक है, सीलोमेट है, कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम. अब कंप्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम का मतलब क्या होता है गाइस, कंप्लीट मतलब माउथ भी है एनस भी है, ठीक है, कंप्लीट मतलब माउथ भी है एनस भी है, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम की बात कर रहे हैं, है ना बेटा. नाउ मूविंग फॉरवर्ड गाइस, माउथ होता है वेंट्रल साइड पे, वेंट्रल मतलब अब ये स्टारफिश ऐसे लेटा हुआ है तो माउथ यहां पे नीचे की तरफ है इसका माउथ, आर यू टू अंडरस्टैंड, और एनस डॉर्सल साइड पे पीछे की तरफ, आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस, माउथ इज ऑन द वेंट्रल साइड, एनस इज ऑन द डॉर्सल और पीछे की साइड पे. कूल, आर यू टू अंडरस्टैंड, यस और नो, आई गेस वेरी इजी, प्रीटी इजी. ये तो हमने तो ये सब चीजें वो टैबलर कॉलम देख के ही पता लगा लिया था, राइट गाइस, यस और नो, ग्रेट, स्मार्टनेस इज ओवरफ्लोइंग इन द क्लास, ग्रेट गाइस, वेल डन, बहुत स्मार्ट बच्चे हो आप लोग. आगे नाउ वाटर वैस्कुलर सिस्टम फॉर मूवमेंट, इसमें क्या होता है गाइस, वाटर वैस्कुलर सिस्टम फॉर मूवमेंट, लोकोमोशन, कैप्चरिंग प्रे, है ना, ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड एंड रेस्पिरेशन, ठीक है. इसमें जिसके अंदर वाटर सिस्टम होता है जो कि ये देखो ऐसा होता है, इसके अंदर यू नो वाटर ट्रैवल करती है. आप अगर ट्यूब फीड्स देखोगे ना, इसकी ट्यूब फीड्स होती हैं ऐसे ऐसे, ये पंप करती हैं पानी को, इफ यू कैन सी दीज आर ऑल ट्यूब फीड्स, है ना, ये पानी को पंप करती हैं जिसकी वजह से ये उड़ता है, उड़ता नहीं है मतलब मूव करता है, या कैप्चर प्रे को कैप्चर करता है और चीजों को अपने अंदर मूव करता है, ठीक है. आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस, आई गेस दिस इज क्लियर. तो ये देख रहे हो, ये अंदर का इसका स्केलेटन है. स्टारफिश को अगर आप खोलोगे, स्टारफिश को अगर आपको ऑपरेशन करना है, ठीक है, तो इसको ऐसे ऐसे करके खोलोगे तो यू विल फाइंड समथिंग लाइक दिस इनसाइड इट. आर यू एबल टू अंडरस्टैंड, यस गाइस, ट्यूब फीड्स दिखा दे, वेरी गुड, कूल, या एक बार देख लो, है ना. इट हेल्प्स इन ट्रांसपोर्टेशन ऑफ फूड एंड रेस्पिरेशन में भी. फूड मतलब खाने को थ्रू आउट द स्टारफिश जाता है, और रेस्पिरेशन मतलब क्या होता है गाइस, ऑक्सीजन को पहुंचाता है. वाटर में जो ऑक्सीजन डिसॉल्व रहता है वो इधर उधर जाता है. ऑक्सीजन का पर्पस क्या होता है ना, रेस्पिरेशन क्या होता है गाइस, रेस्पिरेशन इज ऑक्सीडेशन ऑफ द फूड टू रिलीज एनर्जी. रेस्पिरेशन का क्या मतलब होता है, एनर्जी प्रोड्यूस करना. तो ये खाने में से एनर्जी, ऑक्सीजन को यूज करके ग्लूकोज को तोड़ के एनर्जी बनाता है जो कि स्टारफिश को जरूरी होती है, ठीक है. आर यू अंडरस्टैंड, वेरी गुड, लेट्स मूव फॉरवर्ड, वेरी इजी. दे हैव सेपरेट सेक्सेस गाइस, ठीक है, सेक्सेस सेपरेट है, मतलब मेल सेपरेट है, फीमेल सेपरेट है. रिप्रोडक्शन इज सेक्सुअल, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन मतलब मेल फीमेल बोथ ऑफ देम प्रोड्यूस अ गैमीट, दोनों गैमीट बनाते हैं, है ना, पानी में छोड़ देते हैं. देन फर्टिलाइजेशन इज एक्सटर्नल, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन मतलब फीमेल बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन नहीं हो रही, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल मीडियम में हो रही है. आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस, है ना. तो डेवलपमेंट विल बी इनडायरेक्ट, अब बाहर हो रही है तो डेवलपमेंट विल बी इनडायरेक्ट विच इन्वॉल्व्स अ लार्वा फॉर्म. और हमने क्या पढ़ा था, लार्वा क्या है, लार्वा एज अ रेडियल सिमेट्री और बाइलेटरल सिमेट्री. यस गाइस, लार्वा की सिमेट्री क्या थी, जल्दी बताओ, लार्वा की सिमेट्री क्या थी,
Exactly. Larva had a bilateral symmetry, but adult had a radial symmetry. ठीक है, very good यार, आपको तो बहुत कुछ याद है, amazing. Let's move forward. Examples देख लेते हैं, examples important होते हैं, है ना? Asterias, starfish, है ना? ये रहा हमारा starfish, है ना? Echinus, sea urchin, ये देखो sea urchin है हमारे, है ना? We have a sea urchin over here. Then Antedon or the sea lily है यहाँ पे. I will understand guys. इसको अच्छे से कर देते हैं, right? Yes guys, did you understand? Guys, examples are the most important thing, ठीक है? उसको छोड़के बाकी की उल-झुल की चीजें मत पढ़ना, ठीक है? Examples पढ़ लो जो NCERT में दे रखे हैं, ठीक है? Examples जो NCERT में दे रखे हैं, वो छोड़के, you know, water canal system के पूरा पढ़ रहे हो, वो सब मत करना, ठीक है? जो important चीजें हैं, जैसे कि, you know, examples, so you need to read them. Are you understand guys? Cool. Yes guys, Asterias, ये तो यार easy है, Asterias starfish है, Echinus sea urchin है, normal urchin है, sea urchin, Antedon क्या है, Lee, sea lily. Guys, the more you read, the more you read, the more you will get used to it. जितनी बार इसको देखोगे, इसको बैठ के रटना नहीं है, इसको बस देखो, देखो Asterias क्या होता है, इसको याद करने की कोशिश करो, Echinus क्या था, याद करने की कोशिश करो, ठीक है बेटा, तो like that, you will be able to do that. Cucumeria. नाम में लिखा है सर ये तो सी कुकुम्बर है कुकुमेरिया क्या है सर ये तो सी कुकुम्बर है ऑब्वियसली कुकुम्बर की तरह दिखता होगा बट खा नहीं सकते राइट यस आर यू एबल टू अंडरस्टैंड गाइस देन ओफियुरा ब्रिटल स्टार मतलब ब्रिटल क्या होती है जो चीजें टूट जाती हैं ये तो लगता ही है यू नो कमजोर कमजोर स्टार है ये ब्रिटल स्टार इट कैन बी ब्रोकन राइट आर यू एबल टू अंडरस्टैंड गाइस कूल वेरी गुड है ना बेटा बड़े ये सी कुकुम्बरिया के बारे में कुकुम्बर के बारे में इसलिए बताते हैं ताकि आप पता चला हॉलीडे पे गए हो मरीन जगह पे दिखा सी कुकुम्बर और पकड़ के खा लिया ऐसा नहीं करना ठीक है तो यार दैट इज व्हाई आपको पढ़ा रहे हैं कि यार कुकुम्बरिया ऐसा दिखता है इसको खाना वाना नहीं है राइट यस गाइस तो शैल वी मूव फॉरवर्ड नेक्स्ट फाइलम कौन सा होगा यस गाइस इकाइनोडर्मेटा के बाद नेक्स्ट फाइलम कौन सा होगा Yes guys, next phylum कौन सा होगा? जल्दी बताओ, next phylum. Exactly, हमारे friends कह रहे हैं sir, next phylum तो Hemichordata है. Cool, अभी हमने Echinodermata कर लिया, next उसके बाद क्या करेंगे हम? Hemichordata. अब Hemichordata का characters बता दो यार, Hemichordata के characters बता दो. Sir, obviously organ system तो हो ही गया है, bilateral भी है, triploceilome भी है, triploblastic भी है. Are you able to understand, guys? Organ system level of organization है, bilateral है, triploblastic है, right? है ना? Very good. Let's move forward. Now इसमें क्या है, guys? Hemi. ये आधे chordata है. आधे chordata मतलब इनके में थोड़े से chordata वाले characters थे. तो ये पहले कोडेटा के अंदर थे बट फिर इन्होंने कहा नहीं यार ये कोडेट्स नहीं इनको हटा देते हैं ठीक है दे हैव मूव्ड देम नाउ स्मॉल ग्रुप ऑफ वर्म लाइक मरीन एनिमल्स ये क्या है वर्म लाइक मरीन एनिमल्स वर्म कीड़े की तरह मरीन एनिमल्स है जो कीड़े की तरह रहते हैं ठीक है आई वुड अंडरस्टैंड वेरी गुड है ना सर देन ऑर्गन सिस्टम ऑफ लेवल हमें तो पता था बाइलेटरल भी पता था ट्रिपलोब्लास्टिक पता था सीलोमेट भी पता था हमें इज दिस क्लियर गाइस इतना तो हमें पता था आर यू एबल टू अंडरस्टैंड नोटोकॉर्ड नहीं था इसलिए इसको हटा दिया गाइस इसमें नोटोकॉर्ड नहीं है Are we good? है ना? Very good. Let's move forward. Then, guys, इसकी body देखोगे ना? अब इसमें important चीज क्या है? इसकी body में ना anterior proboscis है, collar and trunk. इसकी body में देखोगे, तो you can see this top portion is called as proboscis. ठीक है? This is called as proboscis. This is collar and trunk. इसकी body तीन parts में divided है. Proboscis, collar and trunk. Yes guys, proboscis, collar and trunk. इसकी body तीन parts में divided है. किसकी body तीन parts में divided है? Hemichordata की body तीन parts में divided है sir. Proboscis, collar and trunk. बेटा trick के चक्कर में मत रहो. There are no shortcuts in life. हमारे friends कह रहे sir trick बताओ. बेटा trick क्या है? अब इसमें क्या trick है? PCT. आप ये PCT बोलूंगा आप proximal convoluted tubule लिख के आ जाओगे that's not cool है ना there are no shortcuts in life या थोड़ी मेहनत करो यार हर चीज़ में थोड़ी ना tricks लग जाएंगी
है ना, थोड़ी मेहनत करो, इट विल बी कूल, ऑल गुड. थोड़ा बता दिया स्टार्टिंग में, बता दिया ना थोड़ा ट्रिक, है ना बच्चे, ठीक है. हैव फेथ इन योरसेल्फ, अपने में फेथ करो यार कि मतलब मैं सारे याद रखूंगा. क्या है इसमें, कुछ भी नहीं है. हेमिकोडेटा पढ़ रहे हैं, पहले कोडेटा में था, अब इसकी बॉडी तीन पार्ट में डिवाइडेड है, प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक, डन. है ना बच्चे, आई नॉट लाइक, मैं ये नहीं कह रहा कि ऐसे लाइक आलसी बच्चे बनो, बट यार लाइक थोड़ा थोड़ा सा स्मार्ट बनो. अभी 6 महीने बच रहे हैं, तो यार कोई नो शॉर्टकट्स, है ना, टू सक्सेस. लेट्स मूव फॉरवर्ड. तो यस गाइस, तो प्रोबोसिस एंटीरियर मतलब टुवर्ड्स द एंटीना, प्रोबोसिस है, कॉलर है, ट्रंक है. इसकी बॉडी को हम प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक में डिवाइड कर सकते हैं. वेरी गुड बेटा. ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है, ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम है. इसमें रेस्पिरेशन किससे होता है गाइस, रेस्पिरेशन गिल्स से होता है. एक्सक्रीशन के लिए प्रोबोसिस ग्लैंड है. अब प्रोबोसिस ग्लैंड कहां पे होगा, प्रोबोसिस में ही होगा ना. तो गाइस प्रोबोसिस ग्लैंड एक्सक्रीशन में हेल्प करता है, राइट. देन सेक्सेस आर सेपरेट, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होती है और इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है. कहीं तब मान लो देखो, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रही है. एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन मतलब मेल ने अपना गैमीट वाटर में रिलीज करा, फीमेल ने अपना गैमीट वाटर में रिलीज करा, दोनों आके ज्वाइन हो गए, मतलब फ्यूज हो गए, फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बना. तो ये गाइस ऑब्वियसली लार्वा बनेगा ना, क्योंकि जब भी एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होगी मोस्टली इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होती है. इनडायरेक्ट डेवलपमेंट मतलब जिसमें एक एक लार्वल स्टेज इन्वॉल्व होती है. आई वी टू अंडरस्टैंड गाइस. तो व्हाट आई वुड से इज कि आपको याद रखने वाली चीज क्या क्या है इसमें, प्रोबोसिस, कॉलर एंड ट्रंक, एक्सक्रीटरी सिस्टम प्रोबोसिस ग्लैंड से होता है, रेस्पिरेशन गिल्स से होता है, सेक्स इज सेपरेट, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, कूल. यस गाइस, आफ्टर वी आर डन विद द चैप्टर ना, एक बार चैप्टर खत्म कर लेंगे ना, फिर एक समरी दूंगा बहुत बढ़िया सी, ठीक है. वो समरी शीट आप कर लोगे ना, यू आर गोना बी वेरी गुड विद इट, ठीक है. समरी शीट कर लोगे अभी आफ्टर द एंड ऑफ द चैप्टर, है ना, आई विल गिव इट टू यू. देन तो आप एकदम सुपर वो कहते हैं ना, आर एच विट टेकर बन जाओगे क्लासिफिकेशन सिस्टम के, ठीक है. तो आगे चलते हैं. हाँ जी, एग्जाम्पल गाइस, ठीक है. एग्जाम्पल बलैनोग्लॉसिस, ठीक है, ऐसा दिखता है. देखो, अगर आप कभी वाटर के आसपास गए होगे तो ऐसा कुछ दिखता है. देन सैकोग्लॉसिस, ऐसा कुछ दिखता है, ठीक है. तो दीज आर वर्म लाइक ऑर्गेनिज्म. दीज आर व्हाट, दीज आर लाइक वर्म लाइक मरीन ऑर्गेनिज्म, ठीक है, वर्म लाइक मरीन, कूल. आगे चलते बेटा, एग्जाम्पल्स आर इंपॉर्टेंट, ठीक है. वो पूछेंगे बलैनोग्लॉसिस बिलोंग्स टू विच फाइलम, ठीक है, आपको लिखना होना. ग्लॉसिस दिख जाए ना, सीधा हेमिकोडेटा में डाल देना, ग्लॉसस दिख जाए तो सर हेमिकोडेटा ये. आर वी गुड? यस सर, वेरी गुड, अमेजिंग, वेरी गुड गाइस. देन अब क्या करेंगे हम, हमने कर दिया हेमिकोडेटा, अब क्या बचा है हमारा नेक्स्ट? यस गाइस, यस Yes guys, next क्या बचा है हमारा? कोडेटा. अब कोडेटा के Yes guys, अब कोडेटा के क्या होते हैं गाइस, कोडेटा के क्या कैरेक्टर्स रहते हैं, कोडेटा के क्या कैरेक्टर्स रहते हैं, जल्दी बताओ. कैरेक्टर्स छोटे जो भी, एग्जैक्टली नाम में ही लिखा है सर, इसमें तो नोटोकॉर्ड होता है. वेरी गुड, है ना, नोटोकॉर्ड होता है हमारा, लाइक ह्यूमन बींग्स वाला होता है. और क्या होता है गाइस, एंड नोटोकॉर्ड तीन कैरेक्टर्स होते हैं ना, जो मेन जो मतलब कोडेट्स बनाने के लिए कहते हैं, वो क्या होते हैं गाइस, नोटोकॉर्ड एंड यस गाइस, पहला तो नोटोकॉर्ड हो गया, और क्या होता है, नो एलिमेंट्री कैनाल नहीं होता बेटा, गिल स्लिट्स, फेरिंजियल गिल स्लिट्स होते हैं, तीसरा नर्व कॉर्ड, डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड. गाइस कोई भी कोडेट ऑर्गेनिज्म होने के लिए ना, उसको तीन चीजें मतलब फुलफिल करनी होती हैं. पहली क्या होती है, उसके पास नोटोकॉर्ड होना चाहिए. नोटोकॉर्ड होता है क्या कहता है गाइस, जैसे कि अगर आप कुछ स्ट्रक्चर बना रहे हो, एक पिलर के अराउंड करते हो ना, पहले घर बना रहे होते हैं तो एक पिलर लगाना जरूरी होता है. लाइकवाइज अगर एक ह्यूमन बना रहे हो या फिर कोई भी हायर लेवल ऑफ ऑर्गेनिज्म कोडेट बना रहे हो, तो एक बेस चाहिए होता है जिसके अराउंड वो ऑर्गेनिज्म इवॉल्व होता है, उसको नोटोकॉर्ड कहते हैं. नोटोकॉर्ड इज लाइक अ पिलर, यू कैन से पिलर की तरह कह सकते हैं नोटोकॉर्ड, ठीक है. अब ये नोटोकॉर्ड क्या होता है, ये कन्वर्ट हो जाता है ह्यूमंस में वर्टिब्रल कॉलम की तरह. देख रहे हो, वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाता है. आपको सर नोटोकॉर्ड तो हमें होता ही नहीं है. नोटोकॉर्ड बेटा एम्ब्रियोनिक स्टेज में होता है हमारी, जो कि कन्वर्ट हो जाता है वर्टिब्रल कॉलम में.
आर एम टू अंडरस्टैंड. तो ये हो गया पहला नोटोकॉर्ड होना चाहिए जो जो विच एक्ट्स लाइक अ बेस. देन गाइस उसके बाद एक नर्व कॉर्ड होना चाहिए, नर्व कॉर्ड है ना, डॉर्सल हॉलो. डॉर्सल भी होना चाहिए और हॉलो भी होना चाहिए. डॉर्सल मतलब बैक साइड में होना चाहिए और वो हॉलो होना चाहिए है ना. जैसे कि हमारा स्पाइनल कॉर्ड है, स्पाइनल कॉर्ड है, नर्व है, नर्व है, स्पाइनल कॉर्ड, नर्व कॉर्ड है, वो डॉर्सल भी है, हॉलो भी है. ठीक है, डॉर्सल भी है, हॉलो भी है. बाकियों में क्या होता है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है. बाकियों में क्या होती है, वेंट्रल नर्व कॉर्ड होती है. हमने देखा था ना जो बाई गैंग्लिया थी और जो नर्व कॉर्ड थी वो वेंट्रल थी उनके. जो लोअर ऑर्गेन्स एनलिडेंस में क्या होता है, वेंट्रल होती है. हमारे में क्या होती है गाइस, हमारे में डॉर्सल होती है, हॉलो भी होती है. हॉलो क्यों होती है, हमने देखा था हमारे स्पाइनल कॉर्ड के बीच में क्या था गाइस, सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड फिल था. याद आ रहा है बेटा सत्यम तिवारी, हम उसकी बात नहीं कर रहे, हम नर्व्स कमिंग आउट उसके बाद नहीं, हम बस स्पाइनल कॉर्ड की बात कर रहे हैं. बस स्पाइनल कॉर्ड एक मेन कॉर्ड है जो मेरी बॉडी में नर्व सिग्नल्स को इधर उधर ट्रांसपोर्ट करती है. आई डोंट अंडरस्टैंड, वेरी गुड. ठीक है, तो डॉर्सल हॉलो नर्व कॉर्ड हो गया. थर्ड क्या था, फारिंजियल गिल स्लिट्स. फारिंग्स के पास गिल स्लिट्स होनी चाहिए. आप कहोगे सर हमारे पास तो गिल्स है ही नहीं, आप ये क्या कहें, हम नोटोकॉर्ड कैसे हुए. फारिंजियल गिल स्लिट्स मतलब बेटा ये एम्ब्रियोनिक स्टेज में होता है. आपने पढ़ा होगा ना कि जैसे कि क्या कहते हैं, यू नो एम्ब्रियोनिक लाइफ में इंडिविजुअल यू नो रीलिव्स हिज एंटायर एवोल्यूशनरी हिस्ट्री, राइट. आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस, है ना, एवोल्यूशन में पढ़ेंगे हम. ठीक है, कूल. एम्ब्रियोनिक स्टेज में आप जो हमारी एवोल्यूशनरी हिस्ट्री होती है उसको हम रिपीट करते हैं. तभी आपने देखा होगा जब जो फिश का एम्ब्रियो होता है, जो फिश का एम्ब्रियो होता है, जो फिश का एम्ब्रियो होता है वो भी ऐसे होता है, जो बर्ड का एम्ब्रियो होता है वो भी ऐसे होता है, जो ह्यूमन का एम्ब्रियो होता है वो भी ऐसे ही दिखता है थोड़ा सा, इफ यू नो व्हाट आई मीन. एम्ब्रियोनिक स्टेज में सारे एम्ब्रियोस ऐसा ही कुछ दिखते हैं, राइट, वेरी गुड, कूल गाइस. तो इस टाइम पे हमारे गिल्स होते हैं जो कि चेंज हो जाते हैं और हम यू नो सुपर ह्यूमन बन जाते हैं. राइट, तो यार, तो लेट्स मूव फॉरवर्ड गाइस. जैसे कि मैं बता रहा था आपको, देखो प्रेजेंस ऑफ अ नोटोकॉर्ड. तो नोटोकॉर्ड गाइस बीच में होता है, ठीक है, नोटोकॉर्ड बीच में होता है, ये वाला होता है नोटोकॉर्ड. नोटोकॉर्ड ना ये बीच में होता है, इसके ऊपर होता है नर्व कॉर्ड. नोटोकॉर्ड नीचे होता है, उसके ऊपर नर्व कॉर्ड होता है. नोटोकॉर्ड बीच में होता है, उसके ऊपर नर्व कॉर्ड होता है. और आप देखोगे ये फारिंजियल गिल स्लिट्स होती हैं, ये फारिंग्स में गिल स्लिट्स होती हैं जो कि एक्सचेंज में हेल्प करती हैं, बट थोड़ा आगे जाके ये कन्वर्ट हो जाती है हमारी लंग्स में. ठीक है, और एक और चीज होती है गाइस, पोस्ट एनल टेल है ना, जो हमारे एंसेस्टर्स हैं मंकीज वगैरह चिंपैंसीज वगैरह, उनमें आपने देखा होगा टेल होती है. हमारी टेल रिड्यूस हो चुकी है, ठीक है, मतलब कुछ लोगों की इनविजिबल रहती हैं बट वो रिड्यूस हो चुकी है हमारी. ठीक है, हमारे जो एंसेस्टर्स हैं है ना, जो जो मंकी वंकी चिंपैंजी वगैरह हैं उनमें थोड़ी रहती है. तो है ना, ये एक कोडेट का कैरेक्टर है. ठीक है, दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. दीज फोर पॉइंट्स वी कैन से, हाँ, दीज फोर पॉइंट्स वी कैन से आर इंपॉर्टेंट. कूल, आर वी गुड, वेरी गुड गाइस, थोड़ा आगे चलते हैं. ठीक है, पेयर्ड फारिंजियल गिल स्लिट्स, तीन कैरेक्टर्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है. नेक्स्ट गाइस, ऑब्वियसली हम बायलेटरली सिमेट्रिकल हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, बायलेटरल हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, सीरोमेट हैं, ऑर्गन सिस्टम लेवल है, पोस्ट एनल टेल है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है. ये तो बहुत ही इजी था, ये तो कुछ है ही नहीं. ठीक है, आगे चल रहे हैं. देन गाइस थोड़ा एक बार देख लेते हैं डिफरेंस बिटवीन कोर्डेट्स एंड नोटोकॉर्ड्स. ठीक है, नॉन कोर्डेट्स बेसिकली. ठीक है, हमने देखा नोटोकॉर्ड यहाँ पे प्रेजेंट है, सर यहाँ पे तो नोटोकॉर्ड एब्सेंट है, ये तो हमें समझ आ गई थी. ठीक है, फिर हमने देखा था सेंट्रल नर्वस सिस्टम इज डॉर्सल हॉलो एंड सिंगल. बेसिकली नर्व की बात कर रहे हैं, नर्व की बात कर रहे हैं, है ना, डॉर्सल है, हॉलो है और सिंगल है. जबकि नॉन कोर्डेट्स में क्या था गाइस, वेंट्रल होती है, सॉलिड और डबल होती है. वेंट्रल साइड पे होती है, सॉलिड होती है, मतलब उसके अंदर हॉलो नहीं होता, और डबल होती है, डबल वेंट्रल कॉर्ड. हमने देखा ना जब इंसेक्ट्स में हम देख रहे थे कि यहां पे दो थे और यू नो दे वर लाइक गोइंग लाइक दिस और यू कनेक्टेड थे. गाइस रिमेंबर जो हमने करा था, यस और नो, जो उनका वेंट्रल था और दो नर्व कॉर्ड जा रहे थे. हमारे में एक ही नर्व कॉर्ड जा रहा है. Yes, are you able to understand? Great.
ग्रेट जॉब गाइस, ठीक है, वेरी गुड. देन गाइस, देन फैरिंग्स में क्या है, गिल स्लिट्स है, ठीक है, गिल स्लिट्स आर एब्सेंट इन द नॉन कोर्डेट्स. हार्ट इज वेंट्रल, हमारा हार्ट कहाँ होता है, यहाँ पे वेंट्रल साइड, सामने की साइड होता है ना, इनका हार्ट इज प्रेजेंट ऑन द डॉर्सल साइड. अगर होता है, हर किसी में हार्ट होता नहीं है नॉन कोर्डेट्स में, इफ इट इज देयर इट इज प्रेजेंट ऑन द डॉर्सल साइड, है ना. पोस्ट एनल टेल इज प्रेजेंट हियर, पोस्ट एनल टेल इज एब्सेंट, पोस्ट एनल टेल इज प्रेजेंट ओवर देयर, पोस्ट एनल टेल इज एब्सेंट इन द नॉन कोर्डेट्स. आर वी गुड गाइज? यस एवरीवन, आई डोंट अंडरस्टैंड, ग्रेट, ठीक है. ये दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टेबल, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टेबल गाइस, इसको देख लो एक बार. कूल, लेट्स मूव फॉरवर्ड थोड़ा. यस, चले आगे. यस गाइस, अभी तक हम क्या कर चुके हैं, हम हेमिकोर्डेट्स कर चुके हैं एंड वी आर डूइंग कोर्डेटा नाउ, सॉरी एखाइनोडर्म्स हमने करा, फिर हमने हेमिकोर्डेटा करा एंड नाउ वी आर डूइंग कोर्डेट्स नाउ, ठीक है. नाउ गाइस, द एंटायर कोर्डेटा ना, इट कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री कैटेगरीज, ठीक है. कोर्डेट्स कैन बी डिवाइडेड इनटू थ्री कैटेगरीज, यूरो कोर्डेट्स, है ना, जिनमें क्या होता है, नोटोकॉर्ड ओनली इन द लार्वल टेल, नोटोकॉर्ड जिनके लार्वल लाइफ स्टेज में ओनली उधर ही होती है, ठीक है, जब वो बड़े हो जाते हैं तब लार्वा में टेल नहीं होती, ठीक है. देन वी हैव सेफेलोकोर्डेट, सेफेलोकोर्डेट मतलब जिनमें नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है फ्रॉम हेड टिल द टेल थ्रू आउट देयर लाइफ. यूरोकोर्डेट में क्या हुआ, नोटोकॉर्ड वॉज प्रेजेंट ओनली इन द, इसका नोटोकॉर्ड वॉज प्रेजेंट ओनली इन द लार्वा की टेल में. हियर नोटोकॉर्ड इज प्रेजेंट फ्रॉम हेड टू टेल थ्रू आउट देयर लाइफ. देन गाइस वी हैड वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा के बारे में हम थोड़ा आगे जाके पढ़ेंगे. वर्टिब्रेटा में क्या होता है, नोटोकॉर्ड गेट्स कन्वर्टेड इनटू वर्टिब्रल कॉलम, नोटोकॉर्ड गेट्स कन्वर्टेड इनटू वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है गाइस. देन इन दोनों को, यूरोकोर्डेट्स और सेफेलोकोर्डेट्स को हम क्या कहते हैं, प्रोटोकोर्डेट्स. प्रोटो मतलब कोर्डेट से पहले वाले, प्रोटोकोर्डेट्स मतलब कोर्डेट से पहले वाले, ठीक है. ये है प्रोटोकोर्डेट, दीज आर मरीन एक्सक्लूसिवली, ये सारे के सारे मरीन है ना. यूरोकोर्डेट्स और सेफेलोकोर्डेट्स क्या है, ये है मरीन एक्सक्लूसिवली. आई डोंट अंडरस्टैंड गाइस, यस और नो? यस एवरीवन, कूल. तो क्या है, हमने देखा कोर्डेट्स के तीन कैरेक्टर्स होते हैं, नोटोकॉर्ड, डॉर्सल और नर्व कॉर्ड, पेयर्ड फारिंजियल गिल स्लिट एंड पोस्ट एनल टेल. देन आफ्टर दैट हमने देखा कोर्डेट्स को यूरोकोर्डेट्स और सेफेलोकोर्डेट्स में डिवाइड कर सकते हैं. इन दोनों को साथ में हम क्या कहते हैं, प्रोटोकोर्डेट्स, कोर्डेट से पहले वाले प्रोटोकोर्डेट्स, ये मरीन होते हैं एक्सक्लूसिवली, ठीक है. फिर हमने क्या देखा कि जो यूरोकोर्डेट्स होते हैं उनकी बस लार्वल स्टेज में, लार्वा जब होते हैं वो तभी उनके में नोटोकॉर्ड होती है. फिर हमने देखा सेफेलोकोर्डेट्स में सर पूरी लाइफ साइकिल में उनके हेड से टेल तक नोटोकॉर्ड रहती है. फिर हमने देखा कि क्या है, फिर वर्टिब्रेटा में, वर्टिब्रेटा क्या होता है गाइस, वर्टिब्रेटा में क्या होता है, यस, वर्टिब्रेटा में नोटोकॉर्ड गेट्स कन्वर्टेड इनटू वर्टिब्रल कॉलम. आर वी गुड गाइस? है ना, आई गेस दिस इज क्लियर. यस एवरीवन, इज दिस क्लियर? लेट्स मूव फॉरवर्ड. यस, एग्जांपल्स देख लेते हैं गाइस, ठीक है गाइस. गाइस ये यूरोकोर्डेट्स वगैरह बहुत ही इंपॉर्टेंट आ जाते हैं, ठीक है. एसीडिया, ठीक है, इट्स अ यूरोकोर्डेट, ये देख लो. सैल्पा, ठीक है, ये सैल्पा है हमारे, ये डोलियोलम, दिस इज डोलियोलम, राइट गाइस. व्हाई आई हैव गिवन इमेजेस, ताकि आप लोग रिलेट कर पाओ, ठीक है, अच्छे से समझने की कोशिश करो इसको, ठीक है. एसीडिया, सैल्पा एंड डोलियोलम. आर वी गुड? यस, ग्रेट, है ना गाइस, वेरी गुड. तो एक और बार बता दो, जो हमारा कोर्डेट्स है, तीन कैटेगरी क्या है सर, एक यूरोकोर्डेट है, दूसरी सेफेलोकोर्डेट है और तीसरी वर्टिब्रेट है. यूरोकोर्डेट में क्या होता है, बस लार्वल टेल में नोटोकॉर्ड होता है. सेफेलोकोर्डेट में हेड से टेल तक नोटोकॉर्ड होता है, प्रेजेंट थ्रू आउट देयर लाइफ. इन दोनों को साथ में हम प्रोटोकोर्डेट्स कहते हैं. और ये जो हमारे वर्टिब्रेट है, वर्टिब्रेटा में क्या होता है गाइस, वर्टिब्रेटा क्या होता है गाइस, जो वर्टिब्रल कॉलम है, इट्स गेट कन्वर्ट, सॉरी, द नोटोकॉर्ड गेट्स कन्वर्टेड इनटू वर्टिब्रल कॉलम. लेट्स मूव फॉरवर्ड गाइस. नाउ सेफेलोकोर्डेट्स की गाइस एग्जांपल, ब्रैकियो स्टोमा. सेफेलोकोर्डेट का एग्जांपल क्या है गाइस, ब्रैकियो स्टोमा, ब्रैकियो स्टोमा आल्सो नोन एज एम्फियोक्सिस और
लैंसलेट अगर आपने ये देखा होगा कहीं पे तो दे लुक लाइक दिस समथिंग लाइक दिस राइट इट लुक्स समथिंग लाइक दिस राइट आई डोंट अंडरस्टैंड गाइस है ना दे आर एम्फीऑक्सेस और लैंसलेट एग्जैक्टली दे आर एक्सक्लूसिवली मरीन बस मरीन ही होते हैं सेफेलोकोर्डेट्स और यूरोकोर्डेट्स जिनको हम कंबाइंडली प्रोटोकोर्डेट्स कह सकते हैं वो मरीन होते हैं गाइज एज आई टोल्ड यू प्लीज ठीक है स्टिक टू दी एनसीईआरटी फॉर दिस चैप्टर है इसमें ज़्यादा क्योंकि अगर आप बाकी बुक्स देखोगे ना उसमें बहुत ज़्यादा कंटेंट दिया हुआ है उसको आप पढ़ने की कोशिश करोगे तो आप डीमोटिवेट हो जाओगे ठीक है आई वुड से रादर देन गोइंग फॉर दैट जस्ट डू दिस एनसीईआरटी का थिंग एंड ट्राई सॉल्विंग क्वेश्चन पास्ट ईयर के क्वेश्चन करो उनके एग्जाम्पल्स जो भी हैं चारों ऑप्शन अच्छे से कर लो एंड ट्रस्ट मी यू विल बी गुड टू गो आर यू टू अंडरस्टैंड गाइज ठीक है लेट्स मूव फॉरवर्ड That's what I would say is a smart study rather than सबके बारे में PhD करने से अच्छा इसको तो देख के पढ़ने का मन भी नहीं करेगा ब्रैकियोस्टोमा के बारे में इतना है ना तो instead of doing that है ना just read the questions जो questions आ रखे हैं और उनमें से एक दो options भी जो आ रखे हैं options के बारे में भी सारी पढ़ाई कर लो and you would be good to go ठीक है moving forward guys as I was telling you yes वर्टिब्रेटा में नोटोकॉर्ड ड्यूरिंग द एम्ब्रियोनिक पीरियड है ना इनमें नोटोकॉर्ड होता है एम्ब्रियोनिक पीरियड में रिप्लेस्ड बाय कार्टिलेजनस और बोनी वर्टिब्रल कॉलम कुछ में कार्टिलेजनस हो जाती है कुछ में बोनी हो जाती है कार्टिलेज मतलब जो फ्लेक्सिबल रहती है थोड़ी और कुछ में बोनी वर्टिब्रल कॉलम में कन्वर्ट हो जाती है ऑल वर्टिब्रेट्स आर कोडेट्स बट ऑल कोडेट्स आर नॉट वर्टिब्रेट आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस सारे वर्टिब्रेट्स कोडेट्स में आते हैं बट कोडेट्स वर्टिब्रेट ऑब्वियसली हमने देखा ना कि जो कोडेट्स हैं जो ये मान लो कोडेट्स हैं तो इसमें तो तीन चीजें आती हैं क्या क्या आती हैं यूरोकोडेटा सेफेलोकोडेटा और वर्टिब्रेटा वही तो बहुत बढ़िया ड्राइविंग बन गई राइट गाइस आर यू टू अंडरस्टैंड क्या होता है ये मान लो पूरा कोडेट है तो इसमें तो यूरोकोडेट सेफेलोकोडेट और वर्टिब्रेट आते हैं सो ऑल वर्टिब्रेट्स आर कोडेट्स बट ऑल कोडेट्स आर नॉट वर्टिब्रेट्स समझ आया या तो मैंने मैथ्स का वेन डायग्राम बना दिया yes guys are we good hera bahut badhiya very good guys let's move forward aage chalte thoda theek hai I know right yeah moving forward guys वर्टिब्रेट्स में क्या होता है वेंट्रल मस्कुलर हार्ट विथ टू थ्री और फोर चेंबर्स इनमें वेंट्रल हार्ट होता है वेंट्रल मतलब फ्रंट वाली साइड पे यहां पे हार्ट होता है दो चेंबर हार्ट कौन होता है फिशेस में तीन चेंबर हार्ट होते हैं एम्फीबियंस और रेप्टाइल्स में फोर चेंबर हार्ट होते हैं ह्यूमंस में और बर्ड्स में है ना बेटा देन एक्सक्रीशन किडनीज होती है एक्सक्रीशन और ऑस्मो रेगुलेशन के लिए ऑस्मो रेगुलेशन क्या होता है गाइस आयोनिक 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 बैलेंस मेंटेन करने के लिए हम ये ऑस्मो रेगुलेशन चाहिए होता है देन गाइस वर्टिब्रेट्स में क्या होता है पेयर्ड अपेंडेजेस मतलब पेयर्ड ये अपेंडेज मतलब जो लगे हुए होते हैं ठीक है ये पेयर्ड है मेरे यहाँ फोर लिम्स और फिशेस के केसेस में क्या होता है फिन्स होती हैं पेयर्ड फिन्स होती हैं और हमारे केसेस में लिम्स होती हैं आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस यस आर यू टू अंडरस्टैंड गाइस कूल वेरी गुड हाँ जी अमेजिंग यार जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स है ये तो अगर आपने देखा होगा आप समझने की गाइस द एग्जाम इज ऑल अबाउट द कॉन्फिडेंस ट्रस्ट मी ऑन दिस आपको सारे क्वेश्चंस आते भी नहीं होंगे बट अगर आपको कॉन्फिडेंस है ना कि मैं कर लूंगा तो आप इनहेरेंटली चीजें सही करने लगते हो ठीक है इट्स ऑल अबाउट बिलीविंग इन योरसेल्फ एंड इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस अगर आप कॉन्फिडेंस में हो ना तो आपको सब समझ आ जाएगा यार वर्टिब्रेटा तो ऐसे होता है यार यूरो सेफेलो और वर्टिब्रेटा होता है यूरो और यू नो सेफेलो को प्रोटोकोर्डेट्स कहते हैं और ये सब मिलके यू नो ऑल वर्टिब्रेट्स आर कोर्डेट्स बट ऑल कोर्डेट्स आर नॉट वर्टिब्रेट्स आई डोंट अंडरस्टैंड इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस कि आप एग्जाम में कितना कॉन्फिडेंट हो एग्जाम में आप ये सोच के डर रहे हो कि गलत हो जाएगा तो ऑब्वियसली गलत होगा बट अगर आप कॉन्फिडेंट हो है ना और आपने चार पांच क्वेश्चन सही कर लिए तो आप एक बार फ्लो में आ गए ना तो आप किल कर दोगे एकदम आई डोंट अंडरस्टैंड तो इट्स ऑल अबाउट कॉन्फिडेंस गाइस ठीक है और ये चैप्टर तो बहुत ही ईजी है ठीक है ईजी मतलब ईजी है ठीक है अपने आपको हमेशा बोलो एग्जैक्टली मसल्स देख लो और एक बार बोलो कि यार वेरी ईजी कर देंगे हम ठीक है वेरी ईजी दिस थिंग एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड वर्टिब्रेट कैरेक्टरिस्टिक देख लेते हैं ठीक है
The vertebrae is a backbone, notochord, flexible dorsal rod. Dorsal hoti hai, flexible hoti hai, nerve cord hoti hai, inme three layers of cells hote hain, triploblastic hoti hai, coelom hota hai, tissue and organs, and endoskeleton hota hai. Cool. I guess हमारे पास थोड़ा time है, थोड़ा और आगे चल लेते हैं, ठीक है? Now guys, होता क्या है ना, जो vertebrate है ना, अब इसको further divide कर रखा है हमने. Vertebrata को हमने further divide कर रखा है. Vertebrata को किसमें हमने divide कर रखा है? हमने कर रखा है एग्नाथा और gnathostomata. एग्नाथा और gnathostomata. जो vertebrata है, अब हम देख रहे हम कितना deep में चले जा रहे हैं, ठीक है? तो अब क्या हो रहा है? Vertebrata में पहुंच गए हम. अब हम vertebrata देख रहे हैं. अब ये हमसे related है, तो हम इसके बारे में थोड़ा ज़्यादा पढ़ते हैं. तो vertebrata में क्या है guys? एग्नाथा और gnathostomata. एग्नाथा मतलब जिनके पास jaw नहीं है, ठीक है? मतलब आप हैं वो, उनके पास jaw ही नहीं है, वो अलग, उनके पास jaw नहीं है. jaw मतलब ऐसे ऐसे वो चबा नहीं सकते, ठीक है? Exactly, jaw ही नहीं है. और gnathostomata जिनके पास jaw है, ठीक है? अभी देखोगे ना उनकी फोटो, आपको समझ आ जाएगा, ठीक है? Exactly, देखो अब यहाँ पे देखो, एग्नाथा विच लैक्स जॉ, एग्जाम्पल इज साइक्लोस्टोमैटा, ठीक है? देन gnathostomata विच बेयर्स जॉ. सुपर क्लास में देखोगे इसमें क्या आते हैं, पाइसिस और टेट्रापॉड. पाइसिस मतलब फिशेस, ठीक है, जिनमें फिन्स होती हैं, और जैसे ही फिन्स जब लिम्स में कन्वर्ट होने लगती हैं, हम उन्हें क्या कहने लगते हैं? हम उन्हें कहते हैं टेट्रापॉड्स, ठीक है गाइस? अब देखो फिशेस दो तरह की होती है, कॉन्ट्रिचथाइस और ऑस्टिचथाइस. कौन बताएगा ये कॉन्ट्रिचथाइस क्या होती है, ऑस्टिचथाइस क्या होती है? कौन बताएगा? Yes guys, कौन बताएगा कॉन्ट्रिचथाइस और ऑस्टिचथाइस क्या होती है? Yes guys, जल्दी बताओ. Yes everyone, जल्दी बताओ. Exactly. कॉन्ट्रिचथाइस मतलब मेड अप ऑफ कार्टिलेज, ठीक है? जिसकी एंडोस्केलेटन इज मेड अप ऑफ कार्टिलेज. ऑस्टिचथाइस मतलब जिसकी एंडोस्केलेटन इज मेड अप ऑफ बोन्स, है ना? ऑस्टियोसाइट्स क्या होता है? ऑस्टियोसाइट्स क्या होते हैं? बोन मेकिंग सेल्स. कॉन्ड्रोसाइट्स क्या होते हैं? कार्टिलेज मेकिंग सेल्स. याद है कॉन्ड्रोसाइट्स, है ना? ऑस्टियोसाइट्स. हाँ मैं तो ऐसे रिलेट करो, ठीक है? मतलब इसमें कुछ ज्यादा रिलेशन था नहीं, बट फिर भी रिलेट करके पढ़ो, ठीक है? बोन सेल्स को ऑस्टियोसाइट कहते हैं सर, कॉन्ड्रोसाइट्स तो हम कार्टिलेज सेल्स को कहते हैं, ये तो बहुत ही ईजी है. अरे मैम क्यों कह रहे हो बेटा? बेटा सर अमृत सर, ठीक है? नॉट मैम. यस, तो एग्जैक्टली गाइस, तो वी हैव एम्फीबियंस, रेप्टाइल्स एंड एव्स एंड मैमल्स, जो कि टेट्रापॉड हो गए. कूल, वेरी गुड. तो या तो व्हाट डिड वी सी कि सर वर्टिब्रेटा को तो दो तरह से हम डिवाइड कर सकते हैं, एग्नाथा और gnathostomata. एग्नाथा जिनके पास जॉ नहीं है, साइक्लोस्टोमैटा हो गए, और gnathostomata जिनका जॉ है, वो दो तरह से डिवाइडेड है, पाइसिस और टेट्रापॉड. पाइसिस मतलब फिशेस वाले, जो कॉन्ड्रिचथाइस हो सकते हैं, ऑस्टिचथाइस हो सकते हैं, और टेट्रापॉड मतलब जिनके पास चार लेग्स होते हैं. टेट्रापॉड हमारे पास चार मतलब लिम्स हैं, देखो दो हाथ दो पैर, ठीक है? मैं ऐसे उठा के दिखाता बट मैं फिर गिर जाऊंगा. तो यस गाइस, चार लिम्स हैं, ठीक है? लाइक दो लेग्स हैं मेरे पास, ठीक है? तो आई वुड हैव शोन इट टू यू एज आई सेड, बट वो फिर गड़बड़ हो जाएगी. तो यस गाइस, तो या तो टेट्रापॉड है हम, है ना? लिजर्ड को देखोगे, टॉर्टोइज वगैरह को देखोगे, सब में चार चार लेग्स होते हैं, ठीक है? डॉग कैट यू नो एलिफेंट वगैरह जो भी देखते हो, सबके चार चार होते हैं लेग्स, ठीक है? तो यस गाइस, एम्फीबियंस, रेप्टाइल, एव्स एंड मैमल्स, राइट? कूल, आगे चले. तो आई गेस साइक्लोस्टोमैटा कर लेते हैं, ठीक है? फिर देन वी विल कॉल इट अ डे, है ना? खत्म कर लेते हैं आज तो बहुत ज्यादा पढ़ाई कर ली. आज आप लोग ज्यादा ही स्मार्ट हो गए हो, आई डोंट नो व्हाई. है गाइस, क्या कहते हो? ये खत्म कर लेते हैं साइक्लोस्टोमैटा, सॉरी साइक्लोस्टोमा, है ना? या आई कैन फील द कॉन्फिडेंस एंड एनर्जी जो आप लोगों में से आ रही है ना. आई कैन फील दैट, आई डोंट नो आप लोगों को आ रही है कि नहीं, बट लाइक आई गेट इट्स रियली कूल. मुझे लग रहा है कि ये चैप्टर इजी हो गया है जनरली जिस हिसाब से मिलता है ना. एग्जैक्टली गाइस, नो गाइस, अपने आप को क्रेडिट दो, आप लोग बहुत ही अच्छे से पढ़ रहे हो,
इट्स नॉट लाइक हम टीच कर रहे हैं, आप लोग बहुत एग्जैक्टली स्मार्ट बच्चे हो आप लोग, स्मार्ट. एक होता है स्मार्ट बच्चे, एक होता है सुपर स्मार्ट बच्चे, और एक होता है एक वेदांतु नीट के बच्चे, ठीक है, नीट मेड इजी के बच्चे. तो वो लोगों आप तो एग्जैक्टली यू गाइस आर किलिंग इट, ठीक है, अमेजिंगली पढ़ रहे हो आप, एग्जैक्टली. तो यार यू नो होता क्या कि ना देयर इज नो वन टू अप्रिशिएट अस. जनरली क्या होता है ना, आपको कोई अप्रिशिएट नहीं करता दिन भर में ना, मतलब बस डांट ही पड़ती रहती है. आई हैव सीन दैट कि कोई अप्रिशिएट नहीं करता, कोई आगे नहीं कहता यार वेल डन, बहुत बढ़िया काम करा आपने, ठीक है गाइस. तो यार कोई आपको नहीं कहता तो खुद से ही कह दिया करो कि यार बहुत बढ़िया, मतलब मैं तो रोज ही कहता हूँ, मैं मेरी तरफ से तो रोज बढ़िया निकलेगा आपके लिए, बट यार अपने आपको खुद ही अप्रिशिएट, सेल्फ अप्रिशिएशन गाइस, कि हाँ यार बहुत बढ़िया बढ़िया काम करा, पढ़ाई करी हमने इतनी देर तक, है ना. तो यार तो एग्जैक्टली लाइक आई अप्रिशिएट यू गाइस, जैसे कि बता रहा हूँ, ठीक है, बट खुद को भी आप सेल्फ अप्रिशिएशन गाइस, सेल्फ को इतना अप्रिशिएट करो कि सेल्फ से प्यार हो जाए आपको, ठीक है, राइट. ओके कूल. तो देखते हैं अब साइक्लोस्टोमा कर लेते हैं, ठीक है. साइक्लोस्टोमा क्या था गाइस, ये जॉलेस था, इसके पास जॉय नहीं है, जॉलेस था हमारा साइक्लोस्टोमा, क्या था, जॉलेस, इसके पास जॉय नहीं है, ऐसे रहता है ये, ठीक है. तो एक्टो पैरासाइट है, एक्टो मतलब बाहर से पैरासाइट, मतलब अंदर नहीं जाता हमारे, बाहर से ही सक करेगा जो भी न्यूट्रिएंट वगैरह है ना. 6 to 15 पेयर्स ऑफ गिल स्लिट्स फॉर रेस्पिरेशन, इसको बहुत ज्यादा रेस्पिरेशन की जरूरत है. सो 6 to 15 गिल स्लिट्स होती है रेस्पिरेशन के लिए, ठीक है. देन सकिंग एंड सर्कुलर माउथ ऑर्गन्स विदाउट जॉ, आपको इसकी फोटो दिखाता हूं, ठीक है, सॉरी, ये देखो ये ऐसा है, इसकी जॉ ही नहीं है. आई वुड अंडरस्टैंड, तो इसकी जॉ लाइन भी नहीं है, तो आई वुड अंडरस्टैंड, तो दिस इज हिम विदाउट जॉ. तो लेट्स मूव फॉरवर्ड. तो ये एक्टो पैरासाइट है, ठीक है. देन 6 to 15 पेयर्स ऑफ गिल्स है, सकिंग, हमने देखा था इसका मुंह सर्कुलर सा था, है ना, सकिंग एंड सर्कुलर माउथ विदाउट जॉ, ठीक है. क्रेनियम है, वर्टिब्रल कॉलम भी है, कार्टिलेज इनका बना हुआ है, बट ये तो हमें पता ही है ना, वर्टिब्रेटा में आ रहा है तो ऑब्वियसली इसमें वर्टिब्रल कॉलम होगा, बट किस चीज का बना हुआ है, क्रेनियम भी है, वर्टिब्रल कॉलम भी है, तो कार्टिलेज का बना हुआ है, और क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है इसका, इसका क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम है गाइस. मैं बता रहा हूं सुबह शाम ब्रश करो 2 times, ठीक है, नहीं तो आप भी जॉलेस हो जाओगे बाय द टाइम यू रीच 40-50, ठीक है गाइस. प्लीज ब्रश ट्वाइस मॉर्निंग और रात को सोने से पहले, और अगर चॉकलेट खाते हो सोने से पहले तो जरूर ब्रश करो, ठीक है. तो लाइक आई हैव सफर्ड, तो फ्रॉम दैट टाइम आई ब्रश ट्वाइस, ठीक है, लाइक टीथ, हेल्दी टीथ गिव्स यू ब्यूटी, ठीक है. तो दांत चले जाएंगे, यू विल लुक वेरी, मतलब नहीं अच्छा लगेगा. तो यस गाइज, ब्रश ट्वाइस लाइक मॉर्निंग और नाइट में सोने से पहले ब्रश करना बहुत इंपॉर्टेंट है. जनरली इंडिया में ये हैबिट ही नहीं है किसी को, ठीक है. इंडिया, हम लोग इंडिया में हम सोचते हैं हमारे दांत बहुत स्ट्रांग है, बट एंड ऑफ द डे ट्रस्ट मी गड्ढे हो जाते हैं, और इट्स वेरी बैड, इट्स वेरी पेनफुल, फर्स्ट ऑफ ऑल पेनफुल, एंड बहुत ही बुरा लगता है जब इट फील्स कि आपका एक पार्ट ऑफ लाइफ, लाइक आपकी बॉडी में से एक पार्ट निकाल दिया डॉक्टर ने, जब वो दांत निकालते हैं ना, वी फील टीथ इतना छोटा सा होगा, बट ट्रस्ट मी गाइस टीथ आर दिस बिग, इतने बड़े बड़े दांत होते हैं, और इट फील्स कि आपकी बॉडी में एक होल हो गया है, ठीक है. आपको लगेगा कि आपकी बॉडी में एक होल हो गया है, एंड इट्स नॉट अ गुड फीलिंग. बहुत टाइम तक तो मैं एक्सेप्ट ही नहीं कर पाया कि मेरी बॉडी का एक पार्ट मिस हो गया. तो या यस गाइस, ट्वाइस मॉर्निंग एंड नाइट में, ठीक है, ये साइक्लोस्टोमा नहीं बनना हमें, ठीक है. साइक्लोस्टोमा नहीं बनना. ओके गाइस, तो लेट्स मूव फॉरवर्ड, ठीक है, आगे चलते हैं. सॉरी, यस, ये क्या होता है, मरीन है, ये सब भी मरीन है. स्पॉनिंग इन फ्रेश वाटर, स्पॉनिंग मतलब लेइंग एग्स गाइस, स्पॉनिंग मतलब एग्स ले करने के लिए ये फ्रेश वाटर में आते हैं, है ना. मरीन है बट स्पॉन करने के लिए फ्रेश वाटर में आते हैं, है ना. देन आफ्टर स्पॉनिंग विद इन फ्यू डेज दे डाई, एग अंडे देने के बाद इनकी डेथ हो जाती है. देन देयर लार्वे आफ्टर मेटामॉर्फोसिस रिटर्न टू द ओशन. मेटामॉर्फोसिस क्या होता है गाइस, मेटामॉर्फोसिस होता है मेजर स्ट्रक्चरल चेंज इन एन ऑर्गेनिज्म. जैसे कि फ्रॉग का टैडपोल होता है, फ्रॉग का टैडपोल होता है, वो ऐसे ऐसे रहता है, ठीक है, एंड सडनली क्या होता है, वो ऐसे बन जाता है, फ्रॉग बन जाता है, मतलब बैड फ्रॉग. बट यार मतलब यहां से इसको देखो ना, इसके पैर आ गए, टेल चले गया, लेग्स आ गए, है ना, आर्म्स आ गए. तो दिस इज कॉल्ड एज मेटामॉर्फोसिस. मेटामॉर्फोसिस मींस मेजर स्ट्रक्चरल चेंज इन एन ऑर्गेनिज्म. अब कल को मेरे विंग्स आ गए तो कहेंगे कि मैं मेटामॉर्फोसिस हो गया मेरा. आर यू टू अंडरस्टैंड.
मेजर स्ट्रक्चरल चेंज हो जाते हैं तो हम कहते हैं कि मेटामॉर्फोसिस हो गया, ठीक है. एग्जैक्टली राइट, कूल, वेरी गुड. तो उनके लार्वे मेटामॉर्फोसिस करने के बाद दे गेट इन टू द ओशन और द मरीन वाटर. मूविंग फॉरवर्ड एग्जाम्पल गाइस, पेट्रोमाइसिन और लैम्प्रे जो कि ऐसे हैं, माइक्सीन और हैगफिश जो कि ऐसी है. राइट गाइस, पेट्रोमाइसिन और लैम्प्रे और माइक्सीन. एग्जैक्टली राइट गाइस, अमेजिंग गाइस, क्लैप फॉर योरसेल्फ गाइस, एवरीवन, वेल डन. यस गाइस, क्लैप फॉर योरसेल्फ. अरे क्लैप तो कर दो गाइस. एग्जैक्टली, वेल डन गाइस, यू डिड अ वंडरफुल जॉब. आपने 50 मिनट बहुत ही बढ़िया तरीके से पढ़ाई करी, ठीक है. एक बार रिवाइज कर लो जल्दी से, क्या क्या पढ़ा हमने. पढ़ा किसके बारे में? हेमिकोर्डेटा के बारे में, सॉरी एखाइनोडर्म्स के बारे में. हमने स्टार्ट एखाइनोडर्म से करा, हमने देखा ये स्टारफिश वाले होते हैं जिनमें वाटर कैनाल सिस्टम होती है, ठीक है. देन इसके बाद हमने देखा हेमिकोर्डेटा जो कि पहले कोर्डेटा में थे बट फिर अब अलग से हो गए. देन फिर गाइस हमने क्या देखा, फिर हमने कोर्डेटा देखा. कोर्डेटा आपने देखा तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, यूरोकोर्डेटा, सेफेलोकोर्डेटा एंड यू नो वर्टिब्रेटा. राइट, यूरोकोर्डेटा और सेफेलोकोर्डेटा को टुगेदर भी कॉल्ड एज प्रोटोकोर्डेटा. कोर्डेटा के हमने देखा नोटोकॉर्ड होना चाहिए, नर्व कॉर्ड होना चाहिए और फैरिंजियल गिल स्लिट होनी चाहिए, पोस्ट एनल टेल होनी चाहिए, ठीक है. और क्या होनी चाहिए? यस गाइस, एनीथिंग एल्स? फिर हमने देखा कि सर वर्टिब्रेटा तो एक नाथा एंड ग्नाथोस्टोमेटा, एक नाथा में हमने साइक्लोस्टोमा करा. राइट गाइस, वेल डन, अमेजिंग, वेरी गुड गाइस, आई एम प्राउड ऑफ यू. आप बहुत बढ़िया काम कर रहे हो, ऐसे कीप सेइंग, बहुत ही बढ़िया तरीके से आप पढ़ाई कर रहे हो. स्टे विद अस, है ना, स्टे, हैव कॉन्फिडेंस इन योर सेल्फ. एवरी डे आप पढ़ाई करो. क्वेश्चंस गाइस, हर रोज एक घंटा क्वेश्चंस लगाओ, 20 मिनट्स बायो, 20 मिनट्स फिजिक्स, 20 मिनट्स केमिस्ट्री जरूर लगाओ गाइस. विदाउट दैट यू आर नॉट गोना क्रैक. अब डिफरेंस बिटवीन अ पर्सन हु इज क्रैकिंग एन एग्जाम, हु इज नॉट क्रैकिंग एन एग्जाम इज सॉल्विंग क्वेश्चंस. अगर आप क्वेश्चंस नहीं लगा रहे हो तो नहीं होगा. और क्वेश्चंस की मदद से कॉन्सेप्ट पढ़ने की कोशिश करो गाइस, क्वेश्चंस की हेल्प से कॉन्सेप्ट पढ़ने की कोशिश करो. ओके, क्वेश्चंस की वजह बेसिस से कॉन्सेप्ट पढ़ने की कोशिश करो एंड यू आर गोना रॉकेट. राइट गाइस, एंड हिट द लाइक बटन गाइस, हिट द सब्सक्राइब बटन इफ यू लाइक द टीचिंग. और इसके जिन्होंने पहले के सेशंस नहीं देखे हैं उनको देखो, ठीक है. पहले के सेशन ऐसे हैं जैसे कि यू नो 5-4 सेशन हो चुके हैं वो देखो. और अगर आपने न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन नहीं देखा वो देखो, देन यू कैन वॉच लोकोमोशन एंड अपार्ट फ्रॉम दैट केमिकल कोऑर्डिनेशन एंड इंटीग्रेशन ऑल्सो. तो यस गाइस, हैव अ गुड इवनिंग गाइस, कीप स्माइलिंग, आई सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. बाय बाय.